ये दुनिया के सबसे बड़े कंटेनर शिप्स हैं। एवरग्रीन और एमएससी जैसे जहाज जो 400 मीटर तक लंबे होते हैं। ये जहाज दुनिया के सबसे बड़े समुंदर पैसिफिक ओशन से गुजरते हैं। पैसिफिक इतना बड़ा है कि अगर कोई यहाँ गिर जाए उसे ढूंढना लगभग नामुमकिन होता है। हर साल हजारों कंटेनर समुंदर में गिर जाते हैं, जिनमें कभी-कभी केमिकल्स भी होते हैं। रात के वक्त अगर कोई क्रू मेंबर समुंदर में गिर जाए तो उसे बचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। 30 मीटर ऊंची लहरों के सामने दुनिया के सबसे बड़े जहाज भी मजबूर हो जाते हैं।